لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، صحيح البخاري كتاب الوضوء باب نمبر 13 حديث نمبر 146 باب خروج النساء إلى البراز باب ہے عورتوں کا اپنی حاجت کے لیے باہر کھلی جگہ کی طرف نکلنا. عربوں میں یہ رواج تھا کہ گھروں کے اندر بول و براز کے لیے واش روم ان کے نہ ہوتے تھے بلکہ باہر کھلی جگہ پر وہ اپنی حاجت کے لیے مرد بھی جاتے اور عورتیں بھی. چونکہ یہ ایک عادت تھی ان کی تو اس لیے مردوں کی الگ سمت ہوتی تھی عورتوں کی الگ سمت, اور عورتوں نے بھی اپنی یہ عادت بنا رکھی تھی کہ وہ رات کے وقت ہی جاتی تھیں, دن کے وقت ان کی ایسی حاجت اور ضرورت نہ ہوتی تھی. تو جب گھروں کے اندر انتظام نہ تھا اور یہ ایک بشری تقاضا تھا تو اس کو پورا کرنے کے لیے باہر جانے کی جیسے مردوں کو اجازت تھی اسی طرح عورتوں کو بھی اجازت دی گئی. اسی چیز کو ثابت کرنے کے لیے امام بخاری رحم اللہ نے یہ باب قائم کیا ہے کہ ایسی اشد ضرورت میں عورتیں گھر سے باہر جا سکتی ہیں, ایسی ضرورت جو گھر میں پوری نہیں ہو سکتی مجبوری ہے تو مجبوری کی شکل میں عورت کا باہر جانا جائز ہے. حدیث نمبر 146 قال حدثنا یحیی بن بکیر قال حدثنا اللیث قال حدثني عقیل عن ابن شہاب عن عروۃ عن عائشہ ان ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کنا یخرجن باللیل. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کنا یخرجن باللیل وہ رات کو نکلا کرتی تھیں, اذا تبرزن الی المنافح جب اپنی حاجت کے لیے جاتی تو منافح کھلی جگہ کی طرف جاتی تھی. منافح کا معنی راوی نے کیا وہ سعید افیا ہو کھلا میدان, یعنی نبی کی بیویاں بھی اپنی حاجات کے لیے آبادی سے باہر کھلا میدان اس کی طرف جایا کرتی تھیں. فکان عمر یقول للنبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بار بار یہ عرض کرتے احجب نساء کا اپنی بیویوں کو پردے کا حکم دیجئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تمنا تھی کہ آپ کی بیویاں بغیر پردے کے باہر نہ نکلیں, چونکہ اس وقت پردے کے احکام ابھی تک نازل نہ ہوئے تھے, عورتوں کے لیے حجاب کے احکام بعد میں نازل ہوئے ہیں. تو جب احکام نازل نہ ہوئے تھے تو اسی بغیر حجاب کے چہرے کا پردہ کیے ہوئے بغیر جاتی تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ برداشت نہ کرتے تھے, پسند نہ کرتے تھے, تو انہوں نے کئی بار یہ التجا بھی آپ کے سامنے رکھی. فلم یکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یفعلو, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہ کر رہے تھے. آپ کے نہ کرنے کی وجہ وحی کا انتظار تھا کہ جب اللہ تعالیٰ نے یہ منع نہیں کیا تو میں اس کو کیسے منع کر سکتا ہوں, اس لیے آپ حجاب کا حکم نہیں دے رہے تھے. چنانچہ ایک دن ایسا ہوا فخرج سودۃ بنت زمعۃ زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ من اللیالی, راتوں میں سے ایک رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی سیدہ سودا بنت زمعہ رضی اللہ عنہا وہ نکلی. عشاء کے وقت وہ اپنی حاجت کے لیے نکلی.
वकानत इमरातन तवीलतन, और हज़रत सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा लंबे कद की औरत थी। फनादा हो उमर, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने आवाज़ देकर कहा, अला कद अरफना के या सौदा, खबरदार तहकीक हमने आपको पहचान लिया ए सौदा, ए सौदा हमने पहचान लिया कि तू सौदा जा रही है। ये क्यों कहा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, हिरसन अला युंदर अल हिजाब, ये हिरस और तमा करते हुए कि हिजाब का हुक्म नाजिल हो जाए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ये इसलिए उन्होंने किया कि मैं ऐसा कोई काम करूं कि जिसकी वजह से हिजाब का के अहकाम नाजिल हो जाए। चुनाचे फ़अंज़ला हिजाब, तो अल्लाह ताला ने हिजाब का हुक्म नाजिल फरमा दिया। गोया कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जो तमन्ना थी उस तमन्ना के मुताबिक अल्लाह ताला ने भी हिजाब का हुक्म नाजिल कर दिया। इस रवायत से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने यह साबित किया कि इब्तदाई दौर में अरबों के यहाँ जैसे रिवाज था, जैसे दीगर औरतें अपनी हाजात के लिए बाहर खुली जगह पर जाती थी, इसी तरह अजवाज मुतहरात वो भी बाकी औरतों की तरह अपनी हाजत के लिए बाहर जाया करती थी। और हमने भी अपने इब्तदाई दौर में ये देहाती माहौल में ये चीज़ देखी है, जब छोटे होते थे तो हमारे यहाँ भी देहातों के अंदर ये लैट्रीन और वॉशरूम ना होते थे, बल्कि मर्द और औरतें अपनी हाजात के लिए बाहर जाते थे। तो मुझे याद है कि औरतें रात के वक्त एक पाँच पाँच सात सात दस दस औरतें इकट्ठी हो जाती, फिर वो इकट्ठी बाहर निकलती और ये रात को ही जाती थी। तो दिन के वक्त ये हाजात बहुत, हालांकि उस वक्त भी वो अरबों वाला पहला दौर तो ना था कि खाने पीने की भी बड़ी तंगी हो और बाकी भी मुश्किलात हों, लेकिन आज से तकरीबन 40-45 साल पहले की ये बातें, उस वक्त ये हालात थे। तो ये तो फिर बहुत 1400 साल पहले की बातें हैं। तो उस वक्त ये आम देहातों में, हत्ता के शहरी माहौल के अंदर भी यही तरीक़ेकार था। तो इसलिए ये कोई बईद बात ना थी, आज के दौर के अंदर शायद ये समझना मुश्किल हो कि बाहर कहाँ जाएं, क्योंकि आप तो बाहर खाली जगह ही नज़र नहीं आती। और फिर हम दिन के अंदर कई कई मरतबा खाने पीने के आदि, जैसे बार बार खाने के आदि हैं, इसी तरह फिर बौलो बरात की हाजत भी बार बार होती है। तो पहले दौर में लोगों के का ये तरीक़ेकार नहीं होता था। बहरहाल इस हदीस से ये मालूम होता है कि अब तक हिजाब का हुक्म नाजिल ना हुआ था, जबकि दूसरी हदीस हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जो सही बुखारी की हदीस नंबर 4795 है, उससे मालूम होता है कि हिजाब का हुक्म आ चुका था। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की हदीस से मालूम होता है कि हिजाब का हुक्म उस वक्त आ चुका था, और इस हदीस से मालूम होता है कि हिजाब का हुक्म अभी ना आया था। एक तो ये दो रवायतों का तो बज़ाहिर एक तारत सा मालूम होता है। इसी तरह इस हदीस से एक ये मालूम होता है कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मकसद जो है वो पूरा हो गया, क्योंकि उन्होंने ये हिरस की थी कि अयुंदरल हिजाब, हिजाब का हुक्म नाजिल हो जाए, फअंदरल हिजाब, तो चुनाचे अल्लाह ने हिजाब का हुक्म नाजिल कर दिया। गोया कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जो मकसद था वो पूरा हो गया। जबकि हदीस नंबर 147 आगे आ रही है, इसी हदीस के बाद, उससे मालूम होता है कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मकसद पूरा ना हुआ था, बल्कि औरतों को बाहर जाने की इजाज़त दी गई थी। तीसरा एक तारद और भी इससे मालूम होता है कि हिजाब की आयात का नज़ूल हज़रत सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का यह मज़कूरा वाक़िया ये सबब बना है हिजाब का। इस हदीस से तो ये मालूम होता है कि सैयदा सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का मज़कूरा वाक़िया जो हदीस में बयान हुआ है, हिजाब का वाक़िया
हिजाब नाजिल होने का ये वाक्या है। जबकि हदीस नंबर 4791 में हजरत ज़ैनब बिन्त जहश रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उनके निकाह के वक़्त जब आपने वलीमा किया है तो उस वलीमे के वक़्त हिजाब का हुक्म नाजिल होने का तज़किरा है। तो ये तीन किस्म का इस रवायत के अंदर तआरुज़ मालूम होता है या लोगों ने तआरुज़ साबित किया है। इसका जवाब ये है कि हिजाब की हैं दो किस्में, एक हिजाब वजह और एक हिजाब अशखास। हिजाब वजह से मुराद चेहरे का हिजाब है और हिजाब अशखास मुराद के औरत के पूरे जिस्म का हिजाब है। तो हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वलीमा के मौके पर जो हिजाब नाजिल हुआ था वो हिजाब वजह था, चेहरे का हिजाब था, जैसे हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला की तमन्ना भी पूरी होगी, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला की तमन्ना भी यही थी। फिर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला की मज़ीद तमन्ना ये हुई कि हिजाब अशख़ास भी हो जाए। हिजाब अशख़ास मुराद कि आपकी बीवियाँ बाहर ही न जाया करें, अगरचे कपड़े ओढ़े हों, कपड़े लपेटे हों, फिर भी शख्सियत तो मालूम होती है। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला का की ये तमन्ना थी कि जैसे चेहरे का पर्दा हो गया है इसी तरह शख्सियत का भी पर्दा हो। लेकिन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला उन्होंने इसी बात के पेश नज़र हज़रत सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को ये कहा था। ये हदीस के अंदर जो तज़किरा आया हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने जो बात कही थी वो हिजाब अशख़ास के बारे में थी, लेकिन ये तमन्ना उस वक्त हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला की पूरी ना हुई। तो ये थे जो रवायतों के अंदर दो तीन किस्म के तारज, उनका जवाब दिया गया कि ये मुख्तलिफ एतबार से इनके मुख्तलिफ मफहूम बने हैं। आगे हदीस नंबर 147 के अंदर इसी बात का तज़करा कि जिसके अंदर अज़वाज मुतहरात को और दीगर औरतों को भी बाहर जाने की इजाज़त दी गई थी। काल हद्दसना ज़करिया काल हद्दसना अबू उसामा अन हिशाम बिन उरवा अन अबीही अन आयशा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काल काल उज़ना अन तख़रुजना फ़ी हाजतिकुन्ना के इजाज़त दी गई कि तुम अपनी के वो अपनी हाजत के लिए निकला करें। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करती हैं कद उज़ना अन तख़रुजना फ़ी हाजतिकुन्ना, औरतों को अपनी हाजत के लिए बाहर जाने की इजाज़त दे दी गई। हिशाम रावी बयान करती हैं कि बाहर जाने से बाद अलबराज है, यानी हाजत बशरी बोलो बराज के लिए बाहर जाने की इजाज़त दी गई। तो ये पहले जो इब्तदाई दौर की बात है कि जिस वक्त और इसी के पेश नज़र हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने वो पीछे वाले हदीस के अंदर जो तज़किरा आया है कि उन्होंने हिजाब अशख़ास के बारे में ही ये तमन्ना जाहिर की थी, लेकिन उस वक्त वो उनकी तमन्ना पूरी ना हुई थी। बाब नंबर 14 बाब तबर्रुज़ फ़िल बुयूत, बाब है कि घरों के अंदर हाजत इंसानी बौरो बराज करना। गुज़श्ता बाब में इमाम बुखारी ने यह साबित किया था कि बवक्ते ज़रूरत औरतें अपनी हाजत के लिए घर से बाहर जा सकती हैं। वो हाजत बौलो बराज की भी है, देकर कोई साजो सामान ख़रीदना है, कोई और ज़रूरत है, तो उसके लिए औरत बाहर जा सकती है। अब ये बाब कायम किया कि अगर घर की चार दीवारी के अंदर ही औरत की हाजात और ज़रूरियात पूरी हो जाती हों तो फिर उसको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। मसलन यही वाशरूम अगर घर में है तो उसकी घर के चार दीवारी के अंदर ही ये ज़रूरत पूरी हो जाती है तो फिर उसको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं। इसी पर क्यास किया जाएगा बाकी ज़रूरियात को, उसको तमाम साजो सामान, उसके कपड़े, उसका जूता, उसके बाकी चीज़ें अगर घर के अंदर उसको दस्तयाब हैं तो उसको बाज़ार में घूमने की और आने जाने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ जिसके घर में कोई भी नहीं है, मर्द उसका खामोद जो है ड्यूटी पर है, उसके पास टाइम नहीं है, या कोई और मसला है, सब्ज़ी लेने के लिए जाना है, ज़रूरी चीज़ बाज़ार से लेने के लिए जाना है, तो बापर्दा हालत में शरी शरूतों के यूद के साथ वो जा सकती है। तो बिला वजह औरत का बाहर गलियों बाज़ारों में चलते फिरते रहना ममानत तो उस चीज़ की है। قال حدثنا ابراهيم بن المنذر قال حدثنا انس بن اياد عن عبيد الله عن محمد بن يحيى بن حبان عن واس بن حبان عن عبد الله بن عمر قال ارتقيت فوق ظهر بيت حفصه لبعض حاجتي। عبد الله بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ارتقيت فوق ظهر بيت حفصه میں हफ्सा के घर की छत पर चढ़ा, लिबाज़ हाजत ही अपनी किसी ज़रूरत के लिए। हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा चूँकि अब्दुल्ला बिन उमर की हमशीरा थी, बहन थी, तो उनके घर की छत पर किसी हाजत के लिए चढ़े। फरमाती हैं फ़रआई तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़्ज़ी हाजतहु, मैंने देखा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप अपनी हाजत पूरी कर रहे थे, मुस्तदबर अल किबला किबले की तरफ आपने पुश्त की हुई थी, मुस्तकबल शाम और शाम की तरफ आपका चेहरा था, रुख था, रुख आपने शाम की तरफ किया और आपने पुश्त जो है कमर जो है वो किबला बैतुल्लाह की तरफ की हुई थी। इससे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने यह साबित किया कि घर के अंदर अपने पर्दे में भी इंसान अपनी हाजत को बौलो बरात की हाजत को पूरी कर सकता है। हदीस नंबर 149 के अंदर भी इसी बात की तरफ वजाहत की है, लेकिन कदरे उसके अंदर जो एक फ़र्क था उसको साबित करने के लिए इमाम साहब दूसरी रवायत लाए। काला हद्दसन याकूब इब्न इब्राहिम काला हद्दसन यजीद इब्न हारून قال اخبرنا يحيى عن محمد بن يحيى بن حبان ان ام واسع بن حبان اخبره کہ محمد بن يحيى بن حبان کہتے ہیں کہ ان کے چچا واسع بن حبان نے ان کو یہ خبر دی کہ ان عبد الله بن عمر اخبره کہ سیدنا عبد الله بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے ان کو یہ بتلایا فرماتے ہیں لقد ظهرت ذات يوم على ظهر بيتنا میں ایک دن چڑھا अपने घर की छत पर, अपने घर की छत पर चढ़ा, फरआई तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायदन अला लबनतैन, तो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो ईंटों पर बैठे हुए देखा, लबनतैन कच्ची ईंटों पर बैठे हुए देखा, मुस्तकबिला बैतुल मक़दस और आपने रुख किया हुआ था, चेहरा किया हुआ था बैतुल मक़दस की तरफ। इसके अंदर एक तो ये बयान किया कि गुज़श्ता रवायत के अंदर ये तज़करा किया था कि हत अब्दुल्ला बिन फरमाते इर्तकायतो फौक ज़ार बैत हफ्सा, मैं हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर की छत पर चढ़ा, और यहाँ लकद ज़हरतो ज़ात यौम अला ज़हर बैतना, अपने घर की छत पर। ये एक बज़ाहिर एक तारस सा था जिसको हल करने के लिए इमाम बुखारी रहमतुल्लाह दूसरी रवायत लाए हैं। चूँकि पहले बतलाया है कि हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हैं, वो अब्दुल्ला बिन उमर की हमशीरा थी। तो हमशीरा का घर अपना ही घर होता है, तो इसलिए अपने हमशीरा के घर को अब्दुल्ला बिन उमर ने अपना घर करार दिया। एक तौजीह तो ये है। दूसरी ये भी अहले इल्म ने बयान की है, कैसे हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की वफ़ात के बाद वो घर विरासत के अंदर हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर को आ गया था, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो घर थे अपने बीवियों को दे दिए थे, तो वो विरासत में नहीं थे क्योंकि वो बीवियों को आपने दे दिए थे। तो हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जब वफ़ात हुई है तो उनका कोई और वारस तो नहीं था, सिर्फ उनका भाई था, बतौर असबा ये घर उनको पहुंचा था। तो जब ये रवायत अब्दुल्ला बिन उमर ने बयान की है, उस वक्त ये घर उनके मिल्क में जा चुका था विरासत के तौर पर, इसलिए उन्होंने अपना घर बयान किया है। दूसरा पीछे वाली रवायत में
कायदन अला लाबिनतैन का तज़करा नहीं है, तो यहाँ आदाब बयान किए हैं कि बैठने का तरीका ऐसा होना चाहिए कि इंसान का जिस्म और इंसान के कपड़े जो है वो बौलो बराज निजाजत से महफूज रहें। उसके लिए लाजमी तौर पर कोई थोड़ी सी ऊंची जगह ईंटों वगैरह पर बैठा हो तो तभी हिफाजत हो सकती है। पीछे वाली रिवायत में था कि मुस्तदबिर रल किबला, किबले की तरफ आपने पुश्त की हुई थी और शाम की तरफ रुख किया हुआ था, और यहाँ शाम के बजाय बैतुल मक़द्दस का जिक्र है। तो बैतुल मुक़द्दस और शाम ये एक ही सिमत में है, ये सिमतों के अलग नहीं है, इसलिए ये कोई तआरज नहीं है। बाकी बैतुल मुक़द्दस की तरफ जब रुख किया जाए तो लाजमी तौर पर बैतुल्ला की तरफ उस वक्त इंसान की पीठ या कमर होगी, तो इसके अंदर भी कोई तआरज नहीं है, बल्कि अल्फाज का ही फ़र्क हुआ। साबित से ये हुआ कि हाजात बशरी के लिए अगर घर के अंदर एहतमाम है तो मर्द भी और औरतें भी घर के अंदर ये अपनी ज़रूरत पूरी कर सकते हैं। बाकी रहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बैतुल्ला की तरफ अपने पुश्त को करना, जबकि कल वाले दर्स के अंदर जो रवायात में था उसमें था कि किबले की तरफ इस्तकबाल और इस्तदबार, किबले की तरफ मुंह करके बैठना या कमरे की तरफ पुश्त करके बैठना बौलो बराज के वक्त इसकी ममानत है। तो चूंकि इस सिलसिले के अंदर काफ़ी तारज था, कल 6 या 7 नज़रियात इस सिलसिला में बयान किए थे, तो जो राजे नज़रिया बयान किया था वो हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वाला, कि किबले की तरफ बौलो बराज के वक्त ना रो चेहरा किया जाए ना पीठ की जाए, और ये बार खाली जगह पर भी और बंद जगह कमरे में भी पर्दे में भी दोनों जगह ही इससे इजतनाब करना चाहिए। और इस एतबार से इस रवायत के बारे में जो अहले इल्म ने फिर जवाब दिया है कि जब सहरा और बुनियान दोनों जगह ही किबले की तरफ चेहरा और पीठ करने की ममानत है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फेल जो है वो इसके खिलाफ क्यों था। इसके लिए बाद में तो ये नबी का खासा बयान किया है कि उम्मत को आपने सबक यही दिया कि ना किबले की तरफ इस्तकबाल हो ना इस्तदबार हो, लेकिन आप तन्हाई के अंदर खुद एक अमल कर रही हैं, तो उम्मत को वही हुक्म है कि इस्तकबाल और इस्तदबार ना हो। ये आपका एक जाती फेल है, आप तन्हाई में है, तो ये नबी का खासा है। एक तौजीह तो बाद ने यह बयान की, और एक तौजीह और भी बयान की गई है कि जब अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला उन छत पर चढ़े हैं और आपका हकीकतन रुख जो है ना बैतुल मुकद्दस की तरफ रुख था ना बैतुल्ला की तरफ पुश्त थी, बल्कि आप दूसरी सिमत बैठे हुए थे, यानी मशरक मगरब की सिमत, जो मक्का वाले वो उनकी मशरक और मगरब की सिमत ये किबला की तरफ ना रुख बनता है और ना उसकी तरफ कमर बनती है, तो आप बैठे उसी तरह ही थे। तो जब अचानक ही अब्दुल्ला बिन उमर छत पर चढ़े हैं तो आपने जल्दी से अपना रुख तब्दील किया, क्योंकि आप तो ये समझ रहे थे कि मैं तन्हाई में बैठा हूँ तो कोई नहीं देख रहा, लेकिन ऊपर छत से तो नज़र पड़ी, तो जब अचानक नज़र पड़ी है तो आपने रुख थोड़ा सा तब्दील किया। और ये इंसान की फितरत है, कभी भी इंसान बौलो बराज के लिए बैठा है या बढ़ना है वो समझता कि मैं अकेला हूँ तो कोई दाएं बाएं से आगे से कोई मर्द औरत आए तो अपने औरे को छुपाने के लिए सैर तब्दील करेगा, जल्दी से कपड़ा करेगा या रुख तब्दील करेगा। खुसूसन सामीन को भी कभी अगर ऐसा मौका मिला है कि बाहर सफ़र के दौरान कहीं बौलो बराज के लिए बैठे थे तो वो समझ रहे थे कि मैं मुझे कोई नहीं देख रहा, तो इसी दौरान अचानक कोई किसी का गुजर हुआ तो अपने रुख को थोड़ा सा तब्दील कर लेता है अपने औरे को छुपाने के लिए।
तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत भी ऐसी थी कि आपने किबले की तरफ ना आपका चेहरा था ना आपकी कमर थी, बल्कि आपने दूसरे रुख बैठे हुए थे, लेकिन जब सामने से अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह तआला चढ़े हैं तो जल्दी से आपने अपनी सिमत को तब्दील किया। जब तब्दील किया तो उतनी उसी वक्त ही अब्दुल्लाह बिन उमर की नज़र पड़ी है, तो जब नज़र पड़ी है तो उन्होंने ये समझा कि आप इस रुख पहले से बैठे हुए हैं। तो बाद ने इस रवायत की ये तौजीह बयान करके साबित इसी बात को किया कि किबले की तरफ ये इज्जत और एहतराम और उसका अदब करते हुए ना सहरा में ना बुनियान में ना उसकी तरफ चेहरा किया जाए ना उसकी तरफ पीठ की जाए। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें जो शियार इस्लामी हैं, इस्लामी शियार हैं, उनकी इज्जत उनका एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को कम हक हो समझ कर उसके मुताबिक अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। सुबहान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।